आप ये हमारे पास कौन से टाइम आ रहे हैं दोबारा? थर्ड टाइम तीसरी टाइम आ रहे हैं। तो नव्या के अंदर सेकंड टाइम में क्या इम्प्रूवमेंट थी बताओ इनको। सेकेंड टाइम में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है। 45 डेज में ही मतलब इसमें काफ़ी आ गया था। जैसे बैठने में दिक्कत करती थी, बैठने आराम से लगी थी, बोलने में भी थोड़ा सा, जैसे हम कुछ बुलवाते थे वर्ड आराम से बोलने लगी थी, फॉलो करती थी हर चीज़। जैसे हम कोई चीज़ दिखाते थे, पहले पैसे कर दो रखती थी, हम बाइक वाइक पे भी ले जाते थे, मतलब देखती चल जाती थी रोड पे क्या क्या चीज़ है, सब अच्छे से देख के जाती थी, सब और चीज़ आज की देखती थी। कंडीशन में उसका क्या हाल हो गया ये बताओ। और आज ये फीवर आया उसको, फीवर आने के बाद थोड़ी सी स्पास्टिक जो है बढ़ गई है उसकी। बस ये दिक्कत हुई है, बाकी क्योंकि फीवर की वजह से इसको प्रॉब्लम आई है, इसीलिए वो दिखाने आई डॉक्टर साहब को कि भाई क्या क्यों हो रहा है ऐसा। स्पास्टिक थोड़ी सी इसकी और हो गई है, लेकिन बहुत अच्छे से हो गई थी, बैठने बैठने आराम से लगी, चेयर पे बैठा दो तो आराम से बैठी रहती थी, लगता था कि हाँ बहुत अच्छी हो गई है, 1.5 महीने में ही बहुत अच्छी हो गई थी। ये 10 ईयर्स की थी, तब तक कुछ नहीं करती थी, लेकिन यहाँ आने के बाद मतलब काफ़ी कुछ इम्प्रूवमेंट आ गया था इसमें, लगता नहीं था कि कुछ कर लेगी ऐसा।